हे हाय एवरीवन। तो आज हम बनाने वाले हैं ब्लैक टी, जिसे काला चाय भी कहते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ जल्दी जल्दी स्टेप। सबसे पहले इसमें पानी गरम करेंगे, फिर चाय पत्ती डालेंगे, शक्कर, फिर डालेंगे हम इसमें अदरक, तुलसी का पत्ता, फिर इसमें हम डालेंगे हल्दी का पाउडर। इसे हम कम से कम 2 से 5 मिनट तक उबलने देंगे। ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, प्रोटेक्टिव है। ये हमारे हेल्थ के लिए इतनी ज़्यादा बेनिफिट है जितनी आप सोच भी नहीं सकते। देखिए हमारी चाय तैयार है, अब आप इसे पी सकते हैं।